अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास एक फ़ोन है। मॉडल क्या है गुलफाम? स्मार्ट एड प्रो। स्मार्ट 8 प्रो। इसमें मसला ये है कि रिंगर की आवाज़ बहुत ज़्यादा स्लो है और कुछ देर स्लो चल के फिर आखिर में कुछ आवाज़ें भी शुरू करते हैं चरचर वाले। सही है। इस मसले में बहुत सारे वीडियो बनाए हैं लेकिन ये सर का थोड़ा सा अपडेट है। ये यहाँ पे एक कारीगर लेके उसने रिक्वेस्ट की है कि इस पे वीडियो बना लो, तो देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको आवाज़ चेक करवाता हूँ। ये मैंने साउंड पे क्लिक कर लिया। बहुत ही स्लो, हल्की सी। देख रहे हो? बिल्कुल हल्की सी। इस माइक में भी चेक करवाते हैं। बिल्कुल हल्की, मच्छर जैसी क्या? हाँ, इसलिए तो हम इसको चरचर कहते हैं। मच्छर जैसी आवाज कर रहे हैं। सही है। तो सबसे पहले ये है इसका यूनिट चेंज हुआ है। ये मसला तब बनता है जब सब पीसीबी चेंज होता है या यूनिट। तो इसका यूनिट उन्होंने चेंज किया है, फिर ये मसला बन गया। जब ये मसला बन गया, देखो ये सितंबर और जनवरी 2024 और 25 बैच बैठा हुआ है भाई। हाँ, एक साल हो गया। ये चांद बाबू बैठा है भाई। अच्छा जी, नवंबर नहीं, जनवरी, दिसंबर और जनवरी 2024 और 25। अच्छा जी। नेक्स्ट हमारा बैच जो है ना होगा, लास्ट बैच होगा। उसके बाद फिर हमारे ईद के बाद इंशाल्लाह बैच स्टार्ट होंगे। रमजान में छुट्टी होता है। सही है। हाँ, नेक्स्ट बैच जो है ना हमारा लास्ट बैच है। उसके बाद पूरा रमजान छुट्टी है। इंशाल्लाह रमजान के बाद फिर नेक्स्ट बैच स्टार्ट होगा। अच्छा जी। ये देखो, ये ऑडियो पीए लगा है, तो इन्होंने ऑडियो पीए भी चेंज किया हुआ है। सही है, ऑडियो पीए चेंज किया है। अभी ऑडियो पीए पे हम देखते हैं कि वीपीएच पूरा आ रहा है कि नहीं। सबसे पहले तो ये ट्राई भी करना है ना, तो इसको भी कर लेते हैं। ऑडियो पीए चेंज है और कह रहे हैं कि बिल्कुल ओके पून से लगाया है। तो एक मतलब हम वीपीएच चेक करते हैं। बीस से भी कर लो। इसके पास देखते हैं कि वीपीएच किस कैप पे मिलेगा या कॉइल पे। अच्छा जी। अभी यहाँ पे देखते हैं वीपीएच। देख रहे हो 3.5। लेकिन हो सकता है कि इस पे लोड पड़ने के बाद ये क्या हो रहा हो, हाँ वीक हो रहा हो। तो हम एक मरतबा कंफर्म करने के लिए यहाँ पे एक जंपर भी लगा लेते हैं। ये जरूरी है। सही है, ये भी एक सोल्यूशन है जो कि आप कर सकते हो। उसके बाद ऑडियो रेफरेंस की लाइन और एफएम इनेबल और ये सारी चीजें हमने आपको बताई हैं। वो, वो पहले ऑलरेडी एक वीडियो में भी हमने एक्सप्लेन किया, अपने सब्सक्राइबर को भी बताया। ये जंपर मैंने लगा लिया। ऊपर डायरेक्ट वीबेट से दे देंगे। इस जंपर से भी अक्सर काम बन जाता है बहुत सारे फोनों में, क्योंकि इस यूनिट के अंदर अपना जो वायर इस्तेमाल होता है वो क्या होता है, वीक, कमजोर होता है, लोकल होता है। और ये मसला हमारे पाकिस्तान में ज्यादा बना हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान में यहाँ पे लोग हमें यूनिट मिलते हैं वो बेकार यूनिट है। अब इसके साथ प्लस के साथ लगाएंगे, तो देखते हैं प्लस वीबेट कहाँ पे है। बाजार पे कर लो आता, ये लिखा है। सही है, फिर भी हम कंफर्म कर लेंगे। देख रहे हो? अच्छा जी। तो ये हमने अपना वायर लगा लिया। अगर इसमें कोई टेंशन हो तो वो भी ख़त्म हो जाएगी, और इसी से हो जाते हैं अक्सर फ़ोन, हो भी जाते हैं इससे। और ये मसले पाकिस्तानियों के लिए है। खुबैब से हमने पूछा, वो कह रहा अफ्रीका में ये मसला नहीं है भाई। ये लेकिन हो सकते है वहाँ पे भी आ जाए। पाकिस्तान से ये क्या हो जाए, वहाँ पे भी यूनिट आ जाए। हाँ, जाना चाहिए ना। ये मजे सिर्फ पाकिस्तानियों के है भाई। पाकिस्तानी रिपेयरिंग वालों के। देखते हैं। ये जंपर हमने लगा लिया, अभी चेक करेंगे। ऑन स्टार्टअप में भी पता चल जाएगा। हम्म, इधर आओ, वो उठा के यहाँ पे रख लो। जाओ जाओ, इधर रखो इधर। वीडियो में बताओ ये किससे लिया मोबाइल। मोबाइल एक स्टूडेंट से लिया है, वो उधर बिजी था सर, इधर सेक्शन पढ़ा था तो हाँ, कर लो, रख लो। नाम नहीं लिया, और 100 रुपए इसको बाद में इनाम दो। अच्छा जी।
वो डाल लो, लिख लो, खाते में लिख लो। अच्छा, अभी दोबारा से साउंड चेक करेंगे। दे रहा हूँ मोबाइल, दे रहा हूँ उसको, बच्चे को। मजाक कर रहे हैं यार। इसकी ड्यूटी लगाई है ना पीडीएफ सेंड करने की। चलो जी देखते हैं, फिर भी सेम है। देख रहे हो, बिल्कुल हल्की सी, मतलब यहाँ से भी मसला नहीं है। अभी थोड़ा सा इसके, क्योंकि बैटरी इसका डाउन है तो चार्ज भी खत्म हो गया। ये भी बैट वाला जंपर में हटा देता हूँ, तारहमान थोड़ा सा इसको चार्ज में लगा रहे हैं। हम थोड़ा सा इसकी सर्किट को समझते हैं, पहले हमें देखना पड़ेगा। देखो हर सर्किट के लिए अलग अलग लाइन है ना, इस तरह तो नहीं है कि एक लाइन किसी ने याद किया और सारे सर्किट पे काम चल जाएगा। सही है, ये सोल्यूशन थोड़ा सा मशहूर हो गया तो इसलिए ये लगा लिया कि इस पे क्या है, नाकाम है भाई। तो देखते हैं, थोड़ा सा चार्ज पे लगाओ, हम इसके सर्किट को समझते हैं। हाँ जी गुलफाम सर, खोल लिया? हाँ समझाओ, एक्सप्लेन कर लो थोड़ा सा। अच्छा, ये इसका अपना ही सर्किट है? बिल्कुल सर जी, इसकी डायग्राम नहीं है, सिर्फ इसका हार्डवेयर सॉल्यूशन है। तो उसमें माइक की लाइनें सिर्फ उन्होंने दिखाई और बीपीएच वगैरह और इनेबल का। अच्छा, ये एम टी के फोन है या एसपीडी? जरा ले जाओ कोडेक पे। ये हो गया कोडेक आईसी। कोडेक आईसी के एम टी के में किसके अंदर लगे होते हैं? पीएम के अंदर। सही है, पीएम के अंदर लगे हुए हैं। सबसे आसान जो कोडेक के पहचान है वो आपको बताया है कि कौन से लाइनें हमेशा इसके साथ टच होंगे, उससे जुदा नहीं हो सकते। बाकी लाइनें जुदा हो सकते हैं ना। स्मार्ट पीए आ गया कि नहीं? हर चीज स्मार्ट हो रहे है तो भाई पीए भी क्या हो गया, स्मार्ट हो गया भाई। हाँ, अभी यहां से 2 लाइन जा रहे हैं रिसीवर के लिए और ये बाकी 3 लाइन जा रहे हैं माइक के लिए। तो रिंगर क्या काम करेगा भाई? रिंगर क्या करेगा? ये माइक के लिए गए और ये क्या गए, ये चले गई रिसीवर के। ये 2 लाइनें जरा फॉलो कर लो, इन 2 लाइनों को फॉलो कर लो, जूम जूम। ये 2 लाइनें देख लो किधर जा रहे हैं, रिसीवर स्पीकर के लिए। अभी रिसीवर से इसका कोई ताल्लुक है नहीं। उधर ऊपर बड़ा स्पीकर नहीं पिट है, अगर बड़ा स्पीकर पिट होता तो फिर हम कहते कि ये भी हो सकता है, लेकिन वो नहीं है। अभी यहाँ पे देखे तो माइक वाले लाइन जा रहे हैं, तो ऑडियो वाले किधर गए? सही है ना, वो एक किस्सा है कि नहीं है? ये सर्किट आपको एक्सप्लेन किया है कि नहीं है? सही है, अभी जहन में आ गया। देखो लोग इसके पीछे भागते रहेंगे कि भाई ऑडियो की लाइन स्पीकर वाले किधर से आ रहे हैं, किधर जा रहे हैं, तो कोई पता लगने वाला नहीं है। इसका अपना बिटमैप है? अच्छा जी, अपना बिटमैप इसका नहीं है। सही है, चलो देख रहे हो, क्लियर है ना? सही है, अब इसको प्रिंट करके भी देखते हैं। अच्छा जी, अपने जो सब्सक्राइबर है उनके लिए भी हम बताते हैं भाई, जब भी आपके पास ये मसला आए तो आपने एक जंपर सिंपल सा लगाना है। कहाँ से कहाँ पे लगाना है? यहाँ से आपने एक जंपर उठा के यहाँ पे लगाना है। सही है, और काम क्या हो जाएगा, हो जाएगा। हमने भी एक जंपर क्या कर लिया, लगा लिया। सही है, अच्छा जी, अभी देखते हैं कि क्या सीन है। इसको लगाएंगे यहाँ पे, और इसको लगाने के लिए हमें अपने जंपर क्या करने पड़ेंगे, निकालने, क्योंकि हो सकता है इनके जंपर इधर और हमारे जंपर इधर, फिर मसला बन जाएगा। तो इसको क्या करना है, पहले अपने निकालना है, फिर वो थोड़ा बहुत साउंड जो आ रहा था वो भी नहीं मिलेगा भाई। तो देखते हैं अभी। हाँ, इस पे मैं आपको दिखाऊंगा। सही है, ये टोटल मैं अभी आपको समझाने वाला हूँ। इसको अभी देखते हैं थोड़ा सा। देख रहे हो साउंड बिल्कुल क्या हो गया, जबरदस्त। तो आसान सोल्यूशन है कि नहीं है? एकदम क्या है, आसान। एक जंपर लगाओ और काम क्या हो गया, हो गया। चलो जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।